तो दोस्तों अभी मैं और एक वीडियो लेके आ गया हूँ। इधर देखो, इसका प्रॉब्लम है साउंड नहीं आ रहा है। काफ़ी भाइयों की कमेंट आया, फ़ोन आया, इस प्रॉब्लम का सॉल्व अभी सॉल्यूशन में दूंगी। अभी देखो ये PSR 343 है, यह यामाहा का है। अभी देखो साउंड नहीं आ रहा, ऑर्गन अभी ऑन है, कीबोर्ड ऑन है। फोकस, अभी देखो ये चल रहा है, ठीक है ना, लेकिन साउंड नहीं आ रहा है, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है, छोटा सा भी। अभी देखो इसका सॉल्यूशन कैसे करता हूँ मैं। तो पहली बार इसको तो मैं तो खोल लिया है। अभी टाइम बचाने के लिए, टाइम ज़्यादा लगता है मेरे वीडियो को, इसलिए खोल लिया है। अभी जल्दी दिखाता हूँ कैसा प्रॉब्लम है, क्या क्या करना है। पहली बार कुछ नहीं करना है, पहली बार अभी पावर दे देता हूँ, देने के बाद बोलता हूँ। अभी पावर दे दिया हूँ, अभी देख सकते हो। इधर देखो, इधर लाइट गोल हो रहा है। अभी क्या करना है, इधर ये जो है, ये जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम पे थोड़ा ऐसे हाथ देने का, इधर हाथ देना है ऐसे। इधर कुछ भी साउंड आया तो ठीक है ऐसे, अगर साउंड नहीं आया तो ये ऐसे खराब है। एक BC 54 है, 17 है, 54-17, ये ऐसे चेंज करने पड़ेगा। अगर इधर साउंड आ गया, इधर ऐसे टच करने से, तो इधर ये ऐसे ठीक है। अगर नहीं आया तो इसका प्रॉब्लम है। और कोई भी प्रॉब्लम हो सकता है, इधर कुछ भी हो सकता है। ये इलेक्ट्रिकल चीज़ है, कुछ भी हो सकता है। इधर ये जो कैपेसिटर है इसको भी चेक करना पड़ेगा, लेकिन मैं चेक कर लिया है। अभी वो किसी का भी प्रॉब्लम नहीं है, ये IC चेंज करना है अभी, ठीक है ना। और साउंड इधर से भी नहीं आया, अगर साउंड, ये काफ़ी भाइयों की कमेंट आया था जी ये IC चेंज करने के बाद भी साउंड नहीं आया, तो मैं उसके लिए बोलता हूँ, ये जो इधर है ना फिल्टर IC, इधर जो फिल्टर IC है इधर, ये है मॉडल, क्या है ये है मॉडल WM8524G, ये है नंबर, ठीक है ना। ये IC चेंज करने पड़ेगा। अगर ये भी नहीं हुआ तब तो कुछ भी नहीं हो सकते। अभी ये भी नहीं हुआ तब तो इधर शॉर्ट पहले तो देखने पड़ेगा, पहले शॉर्ट देखने पड़ेगा, तो उसके बाद चेंज करने पड़ेगा। ये चेंज करने से 100% होगा ही होगा, ठीक है। ओके, कोई नहीं, अभी मैं दिखाता हूँ IC चेंज करके। तो इस बोर्ड को निकल लेते हैं पहले। अब ये रहा, मेरे पास है एक पुराना मॉडल से निकल के रखा है। अभी नया तो मिलता है, लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद मिलता है। ये देखो फोकस चल रहा है कैमरा, ये है BA 5417, ठीक है ना। इसको चेंज कर देंगे। अभी ये नया है, काम अभी तक हुआ नहीं है अभी IC का, ठीक है। तो इसको पहले साइड कर देते हैं।
अभी हम लोगों का काम शुरू है। इसको निकलने के लिए 2 चीज़ चाहिए, 2 चीज़ या 3 चीज़ चाहिए मेरे ख्याल से। ये है डिसोल्डर विक, आयरन, और चाहिए थोड़ा सा पेस्ट। तो अभी हम पहले पेस्ट लगा लेते हैं, पेस्ट भी चाहिए, पेस्ट लगा लेते हैं, ठीक है ना। थोड़ा सा इधर ऐसे ऐसे करके, थोड़ा सा पेस्ट चाहिए, सब पिन पे चाहिए, एक भी पिन खाली नहीं चाहिए। अभी डिसोल्डर विक लेके हम आयरन से उसको निकाल लेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, ये सीन काट देता हूँ पहले। करीब करीब खोल दिया है अभी, रुको थोड़ा सा। अभी आईसी तो खुल गया, अभी इस नाट को खोलना पड़ेगा। साउंड के लिए सब एक ही चीज़ नहीं हो सकते, और भी कोई हो सकता है। पहले सबको चेक करना पड़ेगा, उसके बाद ही काम करने का, ठीक है ना। सीधा आईसी पर नहीं जाना। ये मैंने खोल दिया आईसी, देखो दिख रहा है क्या नहीं मेरे को पता नहीं। ये बोर्ड है, अच्छे से खोल लिया मैंने, ये रहा। अभी मैं इसको बदल के ये लगा दूंगी, ठीक है। तो लगा देता हूँ अभी। पहले आईसी को अच्छे से बैठा लेता हूँ, उसके बाद और इसके नाट भी लगा दूंगी, हिले ना इसलिए। अभी मैं सोल्डरिंग कर दूंगा। सोल्डर किधर क्या, ये रहा।
ध्यान रखना इससे कि कोई भी लाइन एडजस्ट नहीं हो, ऐसे करके काम करना है। ज़्यादा जल्दबाजी भी नहीं करना है। मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ, वीडियो थोड़ा लंबा हो गया। हो गया है। अब इधर देखो, ये लो, थोड़ा सा पेस्ट इधर ज़्यादा है। मैं अगर साफ करके दिखाता हूँ। पेट्रोल है मेरे पास, थोड़ा पेट्रोल देके इधर साफ तो हो गया अभी। लेकिन और एक बात, इधर उसको कीबोर्ड में लगाने के पहले इधर देखना है किसी से कोई लाइन शॉर्ट तो नहीं हो गया। ये अच्छे से देखो, इधर ऐसे ऐसे करके भी देख सकते हो, कुछ नुकीली चीज़ लेके। इधर अच्छे से देख के, सब लाइन को देख के बाद ही, देखने के बाद लगाना पड़ेगा, नहीं तो ऐसे नहीं लगा चाहिए। क्योंकि एक भी लाइन शॉर्ट हो गया, अगर एक भी लाइन शॉर्ट हो गया, इधर शॉर्ट होके ऐसे लगा दिया तो आईसी जल सकता है। और ये आईसी मिलने से ज़्यादा जल्दी तो नहीं मिलता ना, इसलिए सावधानी बरतना पड़ेगा, ठीक है ना। अभी देखो, हम चेकिंग करना है, चेकिंग कर लीजिए, देखा। फुल वीडियो देखने का, ठीक है ना, स्पीकर पे नहीं देखो। मेरा हिंदी थोड़ा अच्छा नहीं है, मैं बंगाल से हूँ, इसलिए समझ लेना। ज़्यादा नहीं नाट नहीं लगाएंगे अभी, 2-4 लगा के छोड़ देंगे, ठीक है। थोड़ा चेकिंग करना है, उसके बाद अच्छे से लगाना है। तो अभी पावर दे देंगे। ये स्विच जाइडर हो गया है, साउंड आ गया। लेकिन इधर ऐसे हाथ रख के पहले चेक करना साउंड आगे के नहीं। इधर ऐसे ही मैं पहली बार बोला था, जब वीडियो शुरू किया था तभी मैं बोला था, इधर हाथ देने से
वो नॉइस आएगा। ये देखो आ गया नॉइस, ठीक है ना। ये नॉइस की बात कर रहा था मैं। जब तक ये नहीं आएगा तब तक आवाज नहीं आएगा, साफ साफ बात है। अगर ये आ गया तो साउंड भी आ गया, मतलब मान कर चलो। अगर नहीं आया तो बोला था मैं इधर से देखने का। इधर के पहले भी और एक आईसी है इसके नीचे, उसमें भी देखना है, उसके बाद है इसको देखना है। इधर मेरे पास और एक बोर्ड है, दिखा देता हूँ मैं। इसको भी चेक करना है, इसको भी सबको चेक करना है। और साउंड के लिए जितना कैपेसिटर है उसको चेक करना है, उसके बाद ही सब कुछ क्लियर होगा, नहीं तो नहीं क्लियर होगा। अभी देखो इधर से ही साउंड आ रहा है, तो साउंड अभी मैं क्या कुछ आगे से देखो। ये देखो इसमें ही सही हो रहा है।